वाई गुरु जी का खालसा गुरु जी दी फते एक बार गुरु नानक देव जी ते तई मरदाना जी एक पिंड विच जिस दा नाम सी तुलंबा य पिंड हूँ पाकिस्तान दे जिले मुल्तान विच है एक बड़ा व्डा ठग जिस दा नाम सी सज्जन उसने शहर तो हटवी एक वड्डी सारी सरह बनाई हुई सी जिस विच वो आए गए राहियों की सेवा करता सज्जण साधुआं फ़कीर वाले कपड़े पाँदा सी जिहा मुसाफर आवे उसकी बड़ी सेवा करदा चंगा खाण नौ चंगा मंजा बिस्तरा विछवा देता जदों मुसाफर सौ जा सजन उसके साथी उस मुसाफर नू मार दें उसका माल तन लुट लने दे पर बाहर लोगों च उसकी बड़ी सिफत सी लोग उसू रब प्यारा लोगों का भला करा समझते स गुरु नानक देव जी योजे पैड़े बंद सुधार कर ही तो आए सन यह गुरु जी की हिम्मत सी कि ठगाते पैड़े लोगों को सीधे राह पा आप जाते सन सज्जण ने गुरु जी तो भाई मरदाना जी की बड़ी टहल सेवा करनी चाही पर गुरु जी ने पहला ही भाई मरदाना जी ने सब कुछ समझा दिता सी इतों कुछ नहीं छकना सज्जन समझदा सी कि बहुत धन दौलत वाले आए हैं चंकी पूंजी हाथ लगेगी गुरु जी सज्जण उसके साथियों की भैड़ी नीयत बारे जान दे सन। सज्जन काफी पदार्थ लेके आया तो गुरु जी ने छकण तो ना कर दिखती फिर सज्जन ने गुरु जी आराम करने लई कहा गुरु साहिब ने उत्तर दिता कि असी वह कम विहार जिस वास्ते अकाल पुरख ने सानू भेजा है ख़त्म करके ही आराम करांगे सज्जन नाल दे कमरे विच की उड़ीक विच जा बैठा सोच लगा जद इसम कर लवांगा। उधर गुरु जी ने भाई मरदाना जी ने रबाब बजाने कहा गुरु जी ने सूही रागे सबद उच्चारण कीता। जदो सज्जन ने नाल दे कमरे में शबद उस दी हैरानी दी हद ना रही क्योंकि उसू शबद विचों अपना पखंड स्पस्टर दिसद के गुरु जी दे कमरे बैठा उसव होया कि गुरु साहेब उसके पर कुकरम चंभी तरह जानते हैं गुरु साहेब दे चरनी डिग पिया गुरु जी ने उस नह तेरा ना सज्जण है हिंदू मैनु सज्जण मल कहते हैं मुसलमान मैनुख सज साह करके सदे सद सज्जण की गल सुन के गुरु जी जी हस पे ओ कह लगे तेरा ना बड़ा सोहना है पर कि तू कम भी सजना वाले करता है सज्जन ने यह सुन के नीवी पा ली गुरु जी ने फुरमाया सजण तेरे कम सजना वाले नहीं तू लोग देता है पाप कर कर तू तन इकट्ठा कर रहा है लोका पाने तू पावे सज्जण है साधु है पर तू रब नोखा नहीं दे सकता वो तेरे सारे काम जानदा है याद रख एक दिन मरना जरूर है यह धन इतने ही रह जाएगा पर इस धन की खातर किए हुए पाप तेरे नाल जाए गुरु जी ने उसनु रब का नाम जपण धर्म की किरत कर वंड के छक का उपदेश दिता सज्जन ने मंदे काम मेरे कम छी मुची का सज्जन बन गया गुरु जी की आग्ञा मन के उसने सिख धर्म का प्रचार किया